So me and my security guard Ravi, we found an injured sparrow, baby sparrow. Yeah. And we were lucky enough to somehow find a doctor in Kandiwali area. I'll show you how. So that's Miss Kusum Ruparel. She's a rescuer for birds. I hope she's able to do some rescuing job for this sparrow. Let's see. You're a doctor for the birds. No, I have like this. Huh? I have 10 years I have read for this medical and stay with the doctor Wow. from 10 years. From 10 years. Then Okay. in my home, oxygen cylinder, thing, heart beating, reflexes, all is available in my home. So Right. lot of bird coming to your my home. Yes. बिल्कुल आंटी, आपको क्या लगता है कि स्पैरो को क्या हुआ है? नहीं बेटा, ये बच्चा उसकी माँ से अलग हो गया। देखिए दूसरा भी आया है। ये दूसरा भी आया है? ओके। मेरे घर पे वाइल्ड बर्ड से लेके सिर्फ कबूतर और कौवे छोड़ के सब बर्ड होते हैं, ईगल से लेके सब। तो आंटी अभी ये इंजर हुआ या नेस्ट से गिरा है? नहीं, ये इसकी माँ से अलग हो गई। माँ से अलग हुआ है? हाँ। ओके, तो ये नेस्ट मतलब नेस्ट में था आई थिंक मेरे ख्याल से। देश में नहीं, उसकी माँ को फॉलो करता होगा ना। हाँ। जब भी कोई कौवा दिखा होगा तो वो छूट गया होगा। और वो नीचे पड़ा हुआ था कहीं पे। नहीं, वो उसकी माँ का फॉलो कर सकता है, इतना है उसमें। तो आंटी अभी इसको क्या करेंगे आप? मतलब जैसे मतलब इसको कैसे ट्रीट करेंगे, क्या करेंगे मतलब? लिक्विड पे रखूँगी। लिक्विड। ओके। उसका जो गले का जो वेन है ना, जी जरा सा हार्ड होगा तो उसका एक कार्ड डालेगा सब। वो इससे जैसा डेलीकेट कोई नहीं होता चाहिए कि बिल्कुल ये बच जाएगी। वो तो ऊपर वाले को प्रेयर करो। मैं डॉक्टर को गुस्सा करती तो बोलते अभी देव नहीं, मराठी बोलते हैं। So this is Mrs. Kusum Ruparel. She is a rescuer for birds over here. She's been doing this job for past 45 years that she's saying. I'll just have a look over the birds she has over here. These are all the okay, so I think they're going to come inside, but then these are all the rescuer birds. उनको अंदर आ गई है। अभी क्या करें? So the rescued birds and ये क्या है? What bird is this? हाँ? बगला, हाँ। वो कौवा। और वो कोयल। You can see this crow over here. Has an injured wing. इसका नाम नहीं मालूम। वो है Ostrich नहीं। ये वर्सी का पैर वो। Ostrich नहीं है वो। Ostrich होता तो यहाँ पे पूरा नहीं आएगा। नहीं, इतने बड़े आए। आए यहाँ पे? What are you saying, aunty? Okay, this is brilliant. See, as you can see, these are injured birds over here, and that's another bird. ये आंटी, ये जो birds हैं कहाँ से आती हैं आपके पास? Oh my God. फिर वर्ली पे मैंने बोला एसपीसी का हॉस्पिटल पास में है तो बोले नहीं आंटी हम तुम्हारे ही छोड़ेंगे। इतनी दूर से birds आती हैं आपके पास ईगल के बच्चे आते हैं। हाँ। चिड़िया वो भिवन ही छोड़ लेके आया था। So you see, these are so many birds from all across. People don't really know about it, but जिन लोगों को पता है वो लोग birds को यहाँ लेके आते हैं। मेरे को पहले से ही बहुत लगा हुआ। मेरी मम्मी बोलती थी इनको बोलते नहीं आता, इंसान तो तू नहीं देगी दूसरा कोई देगा। इनका तकलीफ समझो तो मैं आका हिंदुस्तान में जहाँ जाती हूँ ना बस यही काम करती हूँ। मैंने आंटी, you're doing a great job. इनको रेस्क्यू करना, as you can see, this is a bird which is roaming around in the house. She's going to treat her. Thank you so much, auntie. Thank you. So this is the place. I'm going to leave the address in this video, and any injured birds you find in your society or anywhere, you can come across. This is amazing. I mean, I could find someone over here. मुर्गा भी आता है यहाँ पे बड़ा। कहाँ गए हम यार रवि? 3 जगह गए और फाइनली हमें एक बर्ड रेस्क्यूअर मिल गई।